अबे अभी पहला ही पीरियड खत्म हुआ है, अभी लंच नहीं हुआ। ओके अच्छा हाँ ठीक है। ओ महारानी, मैथ्स का पीरियड है, बैठ जाओ। हाँ मैथ्स। पारुल रीडिंग करूं फटाफट से। श्रीलंका emerged as an independent country in 1940। अगला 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 पीरियड मेरा ही है ना। पढ़ाई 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 हो नहीं रही, बेल की लग रही है तुम्हें। हाँ पढ़ रही हूँ।